हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू चैनल। दोस्तों आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ फिर से। एक फ्लिपकार्ट से मैंने ऑर्डर दिया था तो 50 रुपीज़ है और इसमें जो है USB हार्ट है, तो इसको अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। तो वीडियो पे बने रहना दोस्तों। और चलिए हम लोग आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोगों को एक रिक्वेस्ट कि चैनल पे नया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो बेल का आइकन है उसको भी प्रेस कर देना। तो पहले हमें जो इस तरह से मिला है और इसको लगभग मुझे 5-6 दिन लग गया है इसको आने में। तो इसको अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ आप लोगों के साथ। तो पहले मैं इस तरह से खोल लेता हूँ, इसको छीन लेता हूँ मैं। एक हाथ से खोलना तो मुश्किल है, लेकिन फिर भी मैं खोल के देखता हूँ। इसका ये ऊपर ही जो बिल है ये रखा है। तो इसका जो प्राइस है 250 रुपीज़ पड़ गया है मुझे, कैश ऑन डिलीवरी लेके, शिपिंग चार्ज लेके। उसके बाद इस तरह से देखने को मिलता है उसका बॉक्स जो है। इधर यूज़र गाइड भी दिया है उन्होंने। मैं फाइनली जो है इसको अनबॉक्सिंग कर देता हूँ। इसके बाद अंदर कुछ भी दिया नहीं उन्होंने, बस यही सामान था। दोस्तों एक चीज़ आप लोग को याद रखना है, देखो क्या क्या फ्लिपकार्ट ने मुझे, मैंने ऑर्डर तो दिया था वाइट लेकिन आया ब्लैक। ये एक बड़ी समस्या है, कभी कभी अपना चॉइस के कलर जो है वो नहीं मिल पाता है। तो इसका मैं खोल के देखता हूँ। लुकिंग सो वेरी ब्यूटीफुल। ये हमारा हो गया और इसका टेस्टिंग भी आप लोग को मैं करके देखेंगे अब, बट अभी नहीं, इस वीडियो में नहीं। इसके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा मैं, जो OTG केबल और माउस और ये जो लिया है इसका जो अनबॉक्सिंग टेस्टिंग वीडियो जो है वो सब मुझे एक सेपरेट करके बनाऊंगा मैं, क्योंकि मैं इसका ही वेट कर रहा था। लेकिन जल्दी आने वाला हूँ, क्या क्या देखने को मिलते हैं और किस लिए मैंने ये सब लिया है, तो सब कुछ डिटेल्स में आप लोगों को बताऊंगा दोस्तों। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही था अनबॉक्सिंग वीडियो। कैसा लगा तो कमेंट करके ज़रूर बताना। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।